तुम बस इस एक काम को सीख लो, वेल्थ और फ्रीडम तुम्हारे पास आएगी। बिजी रहने से बिलियनर नहीं बनते, लीवरेज करने से बिलियनर बनते हैं। लीवरेज का मतलब होता है एफर्ट कम और रिजल्ट्स ज़्यादा। एग्जाम्पल, शॉर्ट फॉर्म कंटेंट। एक वायरल वीडियो मिलियंस ऑफ लोगों को अट्रैक्ट कर सकता है। टीम या फिर नेटवर्क बना के कोई भी काम 10 गुना फास्ट करा जा सकता है। फॉर्मूला सिंपल है, एफर्ट इंटू लीवरेज इज इक्वल टू रिजल्ट्स। बिलियनर माइंडसेट में वर्क हार्ड नहीं, वर्क स्मार्ट एंड स्केलेबल होता है। नेक्स्ट टाइम जब भी तुम बिजी हो ना, तो खुद से ये सवाल पूछो कि तुम बिजी रहने का एक्सक्यूज क्रिएट कर रहे हो या फिर लीवरेज। और हर दिन 1% भी बेटर बनना चाहते हो तो सब्सक्राइब करके जाना।